जिस तरह से कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है, लगातार लोग त्राही त्राही कर रहे हैं और जिस तरह से अभी सूबे में कोरोना का चैन तोड़ने के लिए लॉकडाउन लगाया गया है और पूरे बिहार की स्थिति किसी से छुपी नहीं है, लेकिन सरकार लगातार दावा करती है कि हर सूबे का जितना भी सरकारी अस्पताल है सभी हाईटेक हो गए। लेकिन सबसे बड़ी विडंबना सरकार की यह है कि यह जिला दर्जा प्राप्त अस्पताल गुरु गोविंद सिंह अस्पताल है और इस अस्पताल की कुव्यवस्था को देखिए। इस अस्पताल में सारी व्यवस्था होते हुए भी कल तक जो है वेंटिलेटर की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन कुछ आदेश आने के बाद यहाँ पर पूरा वेंटिलेटर का व्यवस्था है। शायद यह वेंटिलेटर यह अस्पताल में लगता है तो कितने मरीजों की जीवन बच सकती थी, लेकिन बिहार सरकार के गलत नीतियों के कारण यह इक्विपमेंट जो है प्राइवेट नर्सिंग संस्थान में जाने को मजबूर है, क्योंकि सरकार का ही आदेश है कि यह इक्विपमेंट जो है सरकारी अस्पताल से प्राइवेट अस्पताल में जानी है। पूरा क्या सच्चाई है, यहाँ पे कुछ समाज सेवी है वो लगातार जो है इस जगह को रोक के रखे, इस स्थान में इक्विपमेंट को रखे और क्या पूरा मांग है। आइए हम लोग बात करते हैं कि सरकार एक तरफ तो पूरा दुनिया त्राही त्राही कर रही है, लोग प्राइवेट अस्पताल में किडनी तक बेचने को मजबूर है। उस स्थिति में यह सरकारी अस्पताल की व्यवस्था कितना हद तक जायज़ है कि सरकारी अस्पताल का वेंटिलेटर जो है प्राइवेट अस्पताल में जाए, न जाने ये किसका आदेश है, किस आदेश का पालन हो रहा है। तो बातें बताइए क्या पूरा मामला है, क्या है। कोरोना वैश्विक महामारी में एक तरफ प्रतिदिन मरने की संख्या आपसे पता ही होगा। इस अस्पताल में ओटी की व्यवस्था और आईसीयू की व्यवस्था, वेंटिलेटर की व्यवस्था पूर्व से हम लोग का मांग रहा है। मुझे आज जानकारी हुई कि वेंटिलेटर यहाँ आया गुरु गोविंद सिंह अस्पताल में और यहाँ से बिग अस्पताल में प्रतिदिन के हिसाब से 2000 रुपये मरीज के हिसाब से लिया जाएगा। यह कहाँ तक सत्य है, यह आदेश हमने देखा नहीं है। जहाँ पे पूरा निजी संस्थान कोविड मरीजों को खून चूसने में लगा है, वहाँ पे यह वेंटिलेटर जाना कितना हद तक जायज़ है। हमारे साथ गुरु गोविंद सिंह अस्पताल के अधीक्षक हैं, इनसे हम लोग बात करेंगे कि सर ये वेंटिलेटर जो आप यहाँ से बिग हॉस्पिटल जा रहा है, क्या किसके आदेश से है और कितना बड़ा ये सिविल सर्जन का आदेश है और उसमें विशेष स्वास्थ्य का ये चिट्ठी है। कोरोना का जो सर विपदा अभी इस लगातार यहाँ पे है और लगातार जिलाधिकारी इस अस्पताल का विजिट भी करने आए हैं, उस स्थिति में वेंटिलेटर का व्यवस्था यहाँ पे नहीं होना कितना बड़ा दुर्भाग्य है। जब से आया तब से इसको इंस्टॉल करने के लिए ट्रेनिंग में दिया था, इंस्टॉल किया था, उसका HR था कंपनी था इंस्टॉल। कब आया था सर? 1 जनवरी और फरवरी में आया था। सर एक डेडिकेटेड अस्पताल आपका नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में है, वहाँ पे वेंटिलेटर नहीं देने के जगह बिग हॉस्पिटल में दिया जाना कितना हद तक ये सही है? नहीं तो इस पर हम कोई कमेंट नहीं देते। तो कहीं ना कहीं ये भी सरकारी बंधन में बंधे हुए हैं, ये ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि सिविल सर्जन का यह आदेश है, सिविल सर्जन का आदेश है। स्थिति में सरकार का ये डिसीजन गुरु गोविंद सिंह अस्पताल में काफ़ी दिनों से यह इक्विपमेंट यहाँ आकर पड़ा हुआ था वेंटिलेटर, और यह वेंटिलेटर इस अस्पताल में न लग के नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में न लग के सीधे बिग हॉस्पिटल में जा रहा है। और यहाँ के अधिकारी का यह आदेश है कि बिग हॉस्पिटल में वेंटिलेटर का चार्ज जो है 2000 रुपये पर डे होगा। तो आप सोच सकते हैं कि जहाँ खेत बेचने को मजबूर है, उस स्थिति में 2000 रुपये पर डे वेंटिलेटर प्राइवेट अस्पताल में लेना ये हम लोगों के भी दिमाग से परे है। लेकिन समझना यह है कि सरकार जिस तरह से आम आदमी को सहूलियत देने की बात करती है, उस सहूलियत में यह कहीं न कहीं ग्रहण लग रहा है कि सरकारी अस्पताल का वेंटिलेटर प्राइवेट अस्पताल में वो भी सरकार के आदेश से जाए, ये कहाँ तक मुनासिब है। देखना ये होगा। पटना सिटी से ETV भारत के लिए अरुण कुमार।